हाँ जी वीर जी सत श्री अकाल जी। की नाम जी अपना? कुलविंदर सिंह जी। पिंड किहड़ा जी अपना? छन्ना गलास सिंह वाला जी। अपने तहसील किहड़ी पैंदी है? तपा जी। जिला बरनाला जी। अच्छा मझ बारे डिटेल दसो जी। किनवीं सूई है जी झोटी अपनी? ये पहला जी। किन्ना चिर हो गया सूई नूं? हो गई 10-12। ठीक है। दंदों किवें? चौगी है जी। दुध किन्ना जी? दुध हैगा जी 11 लीटर। 11 लीटर। की मुल करदे जी ਇਹਦਾ? मुल 130 है जी। ठीक है भाई ठीक है। 101 जी। अपना मोबाइल नंबर दसो ਵੀਰ जी। 77 101 जी। ठीक है जी। 75276 जी। एक बार फिर बोलो जी। 77 101 75276। ओके भाई जी थैंक यू। हाँ जी वीर जी सत श्री अकाल जी। सत श्री अकाल जी। की नाम जी अपना? नाम है कुलविंदर सिंह जी। अच्छा पिंड जी? पिंड हवारा कला जी। तहसील जी? तहसील खवानो जी। थोड़ा उच्ची बोलियो। जिला? जिला फतेहगढ़ साहब। ठीक है जी। मझ बारे डिटेल दसो जी। किनवें सूई सुना जी इन्हें? दूजे सूए सोना जी मझ ने। किन्ना चिर रहिंदा जी? बस सोन का ले लूगी वीरे 5-4 दिन जी। ठीक है। दंद तो किवें है जी? दंदी छिपी है जी हले मूँह। ठीक है। किन्ना का दुध दे दूँगी थोड़े हिसाब दुध कर दी जी 15-16 किलो जी। ठीक है। की मुल करते हैं जी अपना? मुल कर दी 1-15 का। ठीक है। अपना मोबाइल नंबर दसो जी। मोबाइल नंबर है 75 279 52 362 जी। दोबारा फिर बोलियो जी। 75 279 52 362। ठीक है भाई थैंक यू। जी वीर जी सत श्री अकाल जी। हाँ जी वीर जी सत श्री अकाल जी। की नाम जी अपना जी? अपना पिंड किहड़ा जी? थोड़ा उच्ची बोले। चकला पिंड जी। तहसील किहड़ी पैंदी है? रोपड़ जी। जिला? जिला रोपड़। ठीक है जी। अपने बैड बारे दस्सिओ जी। ये किनवें सूई है जी? है जी सोना है जी? सूई सूई हो जी? किन्ने चिर दी सूई है? परसों सूई है जी। किन्ना दुध इस टाइम तैयार है जी थले? दुध किन्ना तैयार है थले? है जी 20 लीटर जी। ठीक है जी। किनवें सूआ? पहलड़ा। ठीक है जी। की मुल करते हैं जी ਇਹਦਾ? ठीक है। दूसरी का दस्यो जी। ये किनवें सूई है जी? दूजे सूई है। ठीक है। किन्ना चिर हो गया सूई ने? कल सूई है। ठीक है। किन्ना दुध तैयार है थले? ठीक है जी। अपना की मुल करते जी ਇਹਦਾ? 1-10। ठीक है जी। किनवें सूए? दूजे सूआ। अपना मोबाइल नंबर कितना जी? 98 780 42 42 825। एक बार फिर बोल दो। 98 780 42 825। ओके शुक्रिया।
ਬੱਚੀਆਂ ਵੀ ਸਾਰੀਆਂ ਜਿਹਦਾ ਭਾਅ ਨਹੀਂ ਤੇ ਬੱਚੀਆਂ ਵੀ ਸਾਰੀਆਂ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਆਪਣੇ ਜਿੱਦਾਂ अच्छा ले फिर आ जा